الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد صدق الله جزاك اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا دیدار عطا کرنا اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا اے پردہ نشین دل کے جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گی جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ تربت کو للہ حضرہ کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا مجرم زمانے کی محشر میں بھرم رکھنا رسوا منظور دعا میری اے حبیب خدا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا سبحان اللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ریڈ نیوز کی خصوصی افطار ٹرانسمیشن حسن رمضان کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان مہوش چودھری اور میرے ساتھ ہیں جازیب خان ہماری پوری ٹیم کی جانب سے آپ کو رمضان کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہو چونکہ پہلا عشرہ رحمت چل رہا ہے اور یہ اتنا خوبصورت رحمتوں والا برکتوں والا مہینہ ہمیں نصیب ہوتا ہے ہم اتنے خوش قسمت اپنے آپ کو سمجھیں کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ مہینہ جو ہے وہ نصیب فرمایا اور ہم اتنے گناہ گار ہیں کہ اس مہینے میں ہم رحمتیں سمیٹنے کے ساتھ ساتھ اپنے گناہوں کی معافی بھی طلب کر سکتے ہیں کیونکہ اللہ پاک کی ذات بڑی رحیم ہے کریم ہے وہ چاہتا ہے وہ کہتا ہے کہ تم مجھ سے مانگ میں دوں گا تو توبہ کر میں قبول کرنے والا ہوں تمہارے گناہوں کو بخشنے والا ہوں تو یقیناً ہمیں اس مبارک مہینے سے فائدہ اٹھانا چاہیے کیونکہ انسان جہاں سے لالچی ہے تھوڑی سی بھی چیز کا لالچ دیں گے تو وہ فوراً اس طرف چلا جاتا ہے تو ہم اتنے گناہ گار ہیں تو اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنا بھی ہمارے لیے ایک لالچ ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں ایک مہینہ دیا کہ ہم اپنے پوری زندگی کے گناہ جو ہیں وہ معاف کروا سکتے ہیں تو کیوں نہ ہم اس موقع سے فائدہ حاصل کریں اپنے گناہوں کی معافی مانگے اپنے گناہوں سے توبہ استغفار کریں رحمتیں سمیٹیں برکتیں سمیٹیں اور اس مبارک مہینے میں خوشیاں بانٹیں کہتے ہیں نا کہ بانٹنے سے چیز بڑھتی ہے تو اگر کووڈ کی ہم بات کریں تھرڈ ویو ہے تو اس میں ہم نے دوسروں کو ساتھ لے کے چلنا ہے خوشیاں بانٹنی ہے ان کے گھروں میں جو ہے خوشیاں تقسیم کرنی ہے خوشیاں بانٹنے کے لیے آپ کو ارب پتی یا خرب پتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے ایک چھوٹی سی چیز بھی خوشی کی وجہ بن سکتی ہے کیوں جازے
बिल्कुल, और एक छोटी सी मुस्कुराहट भी किसी के दिल में और किसी का दिन बदल सकती है। ये छोटी सी मुस्कुराहट ही आपके लिए सदका जारिया बन सकती है। और जैसे कि मेरी को होस्ट ने भी कुछ देर पहले कहा कि ये रहमतों का महीना है, और यकीनन ये जो रहमतें हैं ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपके लिए रखी हैं कि आप इसको जितना समेट सकते हैं इसको समेट लें। और मैं इस तरह से आपको ये चीज़ समझाने की कोशिश करूँगा कि अगर आज आपको हुकूमत पाकिस्तान ये कह दे कि 2 दिन बाद जनाब जो पेट्रोल है आज 100 रुपए का है, 2 दिन बाद 70 रुपए का हो जाएगा, तो आप क्या करेंगे? आप कहेंगे चलो ये 2 दिन गुजारा कर लेते हैं, 2 दिन बाद तो खूब समेटेंगे, खूब जो है वो भर भर के जो है ना पेट्रोल भरेंगे अपनी गाड़ियों में। तो यही ये वक्त है रहमतों के भरने का, ये वक्त है रहमतों की नवाजिशों का। वो बरसात करने वाला बहुत अजीम है, वो रहमतों की बरसात करने वाला बहुत बड़ा है। वो कहता है कि तू बंदे मुझसे मांग, तू एक दफा मांगे मैं 100 दफा तुझे अता करूंगा। तो क्यों नहीं हम इस बाबरकत माह में कुछ मांगते हैं, अपने रब को राजी करते हैं, रो रो के गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा के अपने रब के लिए उसके हुजूर में बैठ के अपनी खताओं की माफी मांगते हुए रहमतों से अपनी झोली भरते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, झोलियाँ भरनी चाहिए और जितना हो सके समेटना चाहिए, और अपने साथ साथ अपने इर्द गिर्द के लोगों का भी ख्याल रखना चाहिए। कहते हैं जब आप दूसरों का ख्याल रखते हैं तो आपको अपना ख्याल रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि अल्लाह पाक की ज़ात आपका ख्याल रखना शुरू कर देती है। तो यकीनन आप अपने लिए कम सोचें, दूसरों के लिए ज़्यादा सोचें। जब दूसरों का सोचेंगे तो आपको अपने लिए सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी के साथ जानिए अपने मेहमानों का तारुफ करवाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, जैसे कि महविश ने कहा कि के लिए सोचें, तो एक खूबसूरत सा एक बात मेरे जहन में आती है। वो कहते हैं कि हम खुशबू जैसे लोग अक्सर बिखरे बिखरे से रहते हैं, तो आज हमारे साथ भी ऐसे कुछ खुशबू जैसे लोग हैं जिनके आने से पूरा का पूरा स्टूडियो महक चुका है उनकी खुशबू से। और खुशबू की जब मैं बात करता हूँ तो ये खुशबू किसी सेंट की खुशबू नहीं, ये खुशबू है किरदार की खुशबू, ये खुशबू है हुकूकुल इबाद की खुशबू। वो लोग जो अपनी अयाशियों की ज़िंदगियाँ बसर कर सकते थे, जो आराम की ज़िंदगियाँ बसर कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। वो रोडों पर आए, वो तपती धूपों पर आए, उन्होंने खिदमत खल्क का दामन पकड़ा और वो करते रहे खिदमत खल्क। ऐसे अपने जिंदगी दूसरों के नाम कर दे, दूसरों के नाम। ऐसे खुशबूदार लोगों से आज आपकी मुलाकात करा रहा है रेड न्यूज़। और हमारे साथ इस वक्त तशरीफ़ फरमा है हामिद अथर मलिक साहब, जो कि प्रेसिडेंट हैं अलखिदमत फाउंडेशन के। अलखिदमत फाउंडेशन माशाल्लाह महवेश आपको पता है 1990 से एस्टैब्लिश हुई थी और प्रेसिडेंशियल अवार्ड से भी नवाजी गई है। और इसके उन्हीं के साथ उमर अवेस साहब बैठे हैं, एक यूथ हैं, यूथ एक्टिविस्ट हैं, और उन्होंने अलखिदमत को जो है एज अ वॉलंटियर ज्वाइन किया है। और उन्होंने कहा है कि मेरी जवानी जो है वो इस मुल्क के नाम, इस मुल्क की खिदमत के नाम। तो माशाल्लाह हम मोहम्मद अवेज और हामिद अथर मलिक साहब दोनों का वेलकम करते हैं। बहुत बहुत मुबारक, बहुत बहुत रमज़ान मुबारक हो आप दोनों को, और आप दोनों के आने का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अभी चलने में पहले आप पहले अशरे जो कि रहमत का अशरा है, बिल्कुल इस हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे, तो ये एक चांस है, एक मौका है, बिल्कुल, जो हर साल अल्लाह ताला अपने बंदों के नसीब में लिखता है। और हमें ये नहीं पता कि इस साल हमें ये चांस हासिल है तो अगले साल होगा या नहीं होगा। बिल्कुल बिल्कुल, तो इस चांस को हमें मिस नहीं करना चाहिए, नहीं करना। उसकी रहमतों, उसकी बरकतों को जो कि एक हदीसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुताबिक मूसलाधार बारिश की तरह उसके बंदों पे नाजल होती है। क्या बात, क्या बात। अब ये हमारी सही जहत है, हमारी कोशिश है कि हम उन रहमतों और बरकतों को कितना अपने दामन में समेट सकते हैं। बिल्कुल। अच्छा, इनको अपने दामन में समेटने के कुछ जराए हैं। मसलन दिन में जिस तरह अभी हमने रोजा रखा हुआ है, बिल्कुल इस हवाले से भी मैं मजीद कुछ बात करूँ। जरूर जरूर, बिल्कुल। रात को क़ियाम लैल और जिक्र अज़कार, तलावत कुरान पाक, क्योंकि ये कुरान करीम के नज़ूल का महीना है, महीना, बिल्कुल। और फिर इसी महीने में वो शब भी आती है, लैलतुल कद्र। क्या बात है। और फिर इसके साथ ये देखिए पूरा पैकेज है, जिस्मानी इबादत के साथ रूहानी इबादत, बिल्कुल, और माली इबादत, माली, बिल्कुल बिल्कुल, के
इसमें हम अपनी ज़कात तो निकालनी होती है, फितराना तो देना ही होता है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे। इसके अलावा जिस तरह अल्लाह ताला बगैर किसी हिसाब किताब पे रहमतें नाजिल कर रहा होता है बंदों पे, तो हमें भी माल के हवाले से हिसाब किताब में ज्यादा नहीं पढ़ना चाहिए। ज़कात तो फर्ज है, उसके बगैर तो मोमन ही नहीं होता। बिल्कुल जी, ज़कात एग्जैक्टली, ज़कात फर्ज है। आपकी बात को आगे भी बढ़ाएंगे क्योंकि बड़ी खूबसूरत बात कर रहे हैं, लेकिन चूंकि हुसन रमजान में वक्त हो जाता है, एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक बार फिर से बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू हम अभी सुन रहे थे। हामिद साहब से क्या प्यारी प्यारी बातें वो कर रहे थे, हमें उन्होंने काफी कुछ समझाया बताया और हमें बड़ा अच्छा लगा। बहुत शॉर्टली माशाल्लाह, बड़े प्रिसाइज अल्फाज में उन्होंने, वो कहते हैं ना कि समंदर को कूजे में बंद करने वाला जो हुनर है वो हर किसी को नहीं आता। हामिद साहब ने माशाल्लाह हमें इतना इनलाइटन किया। लेकिन इसके साथ साथ हम आपको ये बताते चले कि हमारे साथ एक बहुत ही नन्ही सी परी मौजूद है इस वक्त, बड़ी ही प्यारी सी परी मौजूद हैं और बड़ी छोटी सी उम्र में उन्होंने नात खानी जो है वो शुरू की है और हमें बड़ा खुशी हो रही है कि वो इस वक्त हमारे पास बैठी है। इरफा रशीद, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। खैरियत से जी? रमजान कैसा जा रहा है? बहुत अच्छा। रोजे रख रही हैं जी? माशाल्लाह जबरदस्त। ऐसे बच्चों को गाइड करना चाहिए क्योंकि मोस्टली हम देखते हैं कि हम कहते हैं हमारे बच्चे रोजा ना रखें, अभी छोटे हैं, गर्मी है, उनको प्यास लगेगी, भूख लगेगी, लेकिन यही उम्र है उनको सिखाने की। और हमारे इस प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि जहाँ हम आपको हमारी जिंदगी गुजारने के तौर तरीके बता रहे हैं, इस्लाम से रिलेटेड चीजों के हवाले से बता रहे हैं, वहीं आपको बताएं कि रमजान हर मुसलमान पे फर्ज है और ये जरूरी है कि अपने बच्चों को अभी से गाइड करना शुरू करेंगे तो आगे जाके वो इसके आदी होंगे। बिल्कुल, उनकी हैबिट डेवलप होगी, एक कल्चर डेवलप होगा और यही कल्चर आज हम देखते हैं कि अनफॉर्चुनेट है कि कुछ बड़े शहरों में ये कल्चर मिसिंग है, लोग मिस करते हैं इस कल्चर को। लेकिन हमें याद है जब हम छोटे हुआ करते थे तो ये सवाल ही पैदा नहीं होता था कि हम रोजा ना रखें। एग्जैक्टली, हमें डांट के रखा जाता है कि रोजा रखना है आपने, और आज हमें उसकी अफादीत का की समझ आ रही है, हमें समझ आ रहा है कि वो क्यों करवाया जाता था। बिल्कुल। और माशाल्लाह इसी के साथ हम चलते हैं एक दफ़ा फिर हामिद साहब के पास और जानते हैं कि जो प्रेसिडेंशियल अवार्ड मिला तो कितने ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनमें अलखिदमत इस वक्त काम कर रही है और किस किस प्रोजेक्ट पर काम कर रही है? जी, इस वक्त 150 अजला में बाकायदा हमारा सेटअप। माशाल्लाह 150 अजला, जबरदस्त। इसके अलावा मुल्क से बाहर भी USA में, UK में, जापान में हमारे आगोश सेंटर है। आगोश सेंटर हम ऑर्फन हाउसेस को कहते हैं। क्या बात है, माशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो पिछले साल कोरोना की वेव थी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह इसलिए कह रहा हूँ, अल्लाह ने हमें तौफीक दी, वरना तो हम दुआ भी करते हैं कि अल्लाह ताला इस आजमाई से दूर रखे। तो उसमें हमारी जो खदमात थी इतनी नमाया रही कि ना सिर्फ चैनल्स ने उनको हाईलाइट किया, बल्कि मैं तो ये जो चैनल्स हैं, जर्नलिस्ट हैं, उनको अपनी टीम का हिस्सा इस हिसाब से समझता हूँ कि वो अगर हमारी एक्टिविटी को हाईलाइट करते हैं तो उससे और लोग मोटिवेट। बिल्कुल, एग्जैक्टली, दे आर पार्ट ऑफ आवर सिस्टम। बिल्कुल बिल्कुल। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा हमें सदारती अवार्ड भी मिला, गवर्नर जो पंजाब हैं सरवर साहब, उन्होंने भी बाकायदा तौसीफ की और उन्होंने भी अवार्ड दिया। तो इसके अलावा हमें जो असल इत्मीनान है वो ये है कि हमारे जो रजाकार हैं उन्होंने गो एहतियात की अपनी तरफ से, SOP का ख्याल रखा, लेकिन जिस तक घर घर दरवाजे तक दहलीज तक लोगों के पहुँचे और उनको राशन दिया इस सूरत हाल में जब सब लोग बैठे हुए थे, और इससे बाज़ अफराद थे उनका वक्त पूरा हो गया, शहादतें भी हुई, तो
मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला को राज़ी करने के जो मुख्तलिफ ज़राए हैं उसमें एक ज़रिया उसके बंदों की खिदमत है। बिल्कुल बिल्कुल। और मैं वो अल्हम्दुलिल्लाह इस हिसाब से कह रहा हूँ कि ये तौफीक अल्लाह ताला ने हमें दे दी। माशाल्लाह माशाल्लाह ज़बरदस्त। और अल्लाह पाक कहते हैं कि बहुत ही कम बंदों को सेलेक्ट करता है कि वो दूसरों की मदद करे, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा गुनहगार हैं और इस मुबारक महीने में अल्लाह पाक इनके काम में और बरकत डाले और इनको तौफीक दे और इनको मोटिवेट करें और ऐसे लोग इनके साथ मुंसलिक करें कि इनका काम जो है मजीद बढ़े और जो मुस्तहिक लोग हैं उन तक मदद पहुंच सके, उनकी मुश्किलात दूर हो सके। क्योंकि देखें जब हमें किसी दो बंदों के पास जाना पड़े हमें मुश्किलात का सामना बहुत करना पड़ जाता है। और ये माशाल्लाह पूरी दुनिया में अपना नेटवर्क फैलाए हुए हैं। और आगोश सेंटर, जैसे उन्होंने बताया कि ऑर्फनेज जो हैं उनको इन्होंने आगोश सेंटर का नाम दिया है। कितना प्यारा लफ्ज़ है ये आगोश सेंटर। और हम उनकी तजलील क्यों करें उन बच्चों की जिनके कोई नहीं, जिनके वालिदैन नहीं, जिनकी माएँ नहीं, वो हम उनकी तजलील कैसे कर सकते हैं, हम कौन होते हैं। तो आगोश लफ्ज़ एक बहुत ही खूबसूरत लफ्ज़ है जो हामिद साहब ने दिया, हमें बहुत खुशी हुई इस बात से। और इसी के साथ देखेंगे कि इनके जो वॉलंटियर्स हैं, जो इनकी यूथ है, वो क्या कर रही है। तो उमर साहब आप बताएं, एज़ अ वॉलंटियर क्या आपके फ़राइज़ हैं जो आप करते हैं और कैसे आप वॉलंटियर बने? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 2016 से आपकी खिदमत साथ हूं। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो बड़ा अच्छा लगता है जब हम खिदमत करते हैं लोगों की और वॉलंटियर्स और हामिद साहब और उसके हर खिदमत के ज़ेर साया, तो बड़ा दिल को सुकून आता है इससे। तो बाकी जैसे कि हामिद साहब ने आगे बताया कि जब कभी कोई भी इंसान जिस्मानी माली या कुदरती आफत का शिकार होता है तो उसके लिए अलखिदमत फाउंडेशन के रास्ते दरवाजे खुले हैं, तो उनके लिए हमारा भी एक उन रास्तों में हमारा भी एक काम है, एक रास्ता है आपका। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो बड़ी माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। वो कहते हैं ना खिदमत खल्क में है तस्कीन कल्ब। जी जी, तो वो तस्कीन कल्ब जो है वो खिदमत खल्क में है और वो आप कर रहे हैं माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छा। अजन साहब, ऐसे हमारे जो यूथ है वो अपने सरगर्मियों में मसरूफ़ होती है, अपने ही कामों में, अपनी एक ज़िंदगी में मगन होती है। लेकिन माशाल्लाह से जिस तरह इनके वॉलंटियर हैं कि अपनी वो ज़िंदगी की रंगीनियाँ छोड़कर उनका कि हम दूसरों के काम आए। एग्जैक्टली, सोशल मीडिया यही असल ज़िंदगी है। सोशल मीडिया पे डिस्ट्रैक्ट होने से बेहतर है कि आप ज़िंदगी में आकर लोगों की खिदमत करें। लोगों की बिल्कुल बिल्कुल, यही असल ज़िंदगी, ये असल ज़िंदगी है, इसी का नाम। और माशाल्लाह इतने नौजवान हैं, इतनी पोटेंशियल इनके अंदर है और इन्होंने खिदमत खल्क का रास्ता अख्तियार किया। मैं समझता हूँ ये बहुत बहुत बड़ी काविश है। बिल्कुल। और मेरे ख्याल से ये हमारी नौजवान नस्ल के लिए एक मैसेज भी है कि हमें अपने लिए नहीं दूसरों के लिए जीना चाहिए। तो जैसे मेरे ख्याल से बातें हमारे मेहमानों से चलती रहेंगी, क्यों ना खूबसूरत सा कलाम हम सुने। क्या बात जी, बिस्मिल्लाह कीजिए। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोजा मदीने में है, मेरे आका का रोजा मदीने में है। मैं मदीने की जान बना कैसे खिंचूं, मैं मदीने की जान बना कैसे खिंचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। अर्शे आज़म पे जिसकी बड़ी शान है, रोज़ा ए मुस्तफ़ा उसकी पहचान है, रोज़ा ए मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में, एक ऐसा मोहल्ला।
कर कह रही है ये बादे सबा, झूम कर कह रही है ये बादे सबा, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहां, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहां, जो नबी के पसीने में मौजूद है, जो नबी के पसीने में मौजूद है, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोजा मदीने में है। सुभानअल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह, जज़ाकअल्लाह। जी नाज़रीन, अपने मेहमानों से गुफ्तगु के सिलसिले को मज़ीद भी आगे बढ़ाएंगे हुसने रमज़ान में वक्त हो जाता एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक, वेलकम बैक। क्या खूबसूरत आवाज़ और कितना सुरूर आया है आज महफिल के अंदर। कितनी प्यारी प्यारी बातें सुनने को मिल रही हैं, कितने खूबसूरत लोग देखने को मिल रहे हैं। और जैसे कि मैंने अपने इब्तदाई कलमात में कहा था कि हम खुशबू जैसे लोग अक्सर बिखरे से रहते हैं, तो खुशबू जैसे लोगों की तरफ एक बार फिर से रुख करेंगे और जानेंगे कि अल खिदमत की जो ये नेटवर्क है आगोश, इसके बारे में थोड़ा सा हमें बताएं। जी, इसमें मेन जो हमारा है, हमने अपने काम को 7 शोबों में तकसीम कर रखा है। अच्छा। और किसी फर्द को जो भी कोई ज़रूरत पेश आ सकती है, हमारे किसी न किसी शोबे के तहत पूरी हो रही होती है। ज़बरदस्त। अच्छा, उन्हीं शोबों में से एक शोबा है आर्फन केयर प्रोग्राम। इस आर्फन केयर प्रोग्राम के फिर फर्दर 2 ब्रांचें हैं। अच्छा। एक तो ये आगोश सेंटर। अच्छा, पहली बात यह है कि हम यतामा बच्चों को यतीम नहीं कहते कभी भी, हम उनको बाहिम्मत बच्चे कहते हैं। क्या बात, क्या खूबसूरत, क्या खूबसूरत, क्या खूबसूरत लफ्ज दिया। खूबसूरत, उनकी माएं जो होती हैं उनको बाहिम्मत माएं हम कहते हैं। क्या बात, जबरदस्त। तो वो बाहिम्मत बच्चे जिनके वालिद फौत हो चुके होते हैं और वालदा भी फौत हो चुकी होती है, या वालदा किसी वजह से अपने पास नहीं रख सकती, तो वो हम आगोश सेंटर उसमें उनकी मैसिंग, लाजिंग, तरबियत, एजुकेशन, ईच एंड एवरीथिंग, अता के वो ग्रोन अप होके और अपने कदमों पे खड़ा होने के काबिल हो जाते हैं, तो उस वक्त तक हम उनकी कफालत करते हैं। जबरदस्त, जबरदस्त। अच्छा, इसमें थ्रू आउट द पाकिस्तान हमारे कोई 18 के लगभग इस वक्त आगोश सेंटर काम कर रहे हैं, और कोई 4 मजीद अंडर कंस्ट्रक्शन। क्या बात है। अच्छा, फिर इन आगोश सेंटर्स के अलावा इसमें तो ज़ाहिर है उन शहरों में उनकी एजुकेशन और ये सारी हो रही होती है, यहाँ आपके चंद माइल के फासले पे मरी में, मरी से पहले हमने आगोश कॉलेज मरी बनाया है। कई एकड़ पे फैला हुआ है माशाल्लाह। और उसमें ऐसे है कि जिस तरह कैडेट कॉलेज होता है ना, बिल्कुल उसी पैटर्न पे बना है कि जो हमारे बाहिम्मत बच्चों की क्रीम होती है, हम 5वीं क्लास को जब पास करते हैं उनके बाकायदा एंट्री टेस्ट होते हैं मेरिट पे, फिर वो यहाँ आते हैं। जबरदस्त। अच्छा, एक तो ये है, इसमें मुल्क से बाहर भी हैं, जिस तरह सीरिया में, USA में, जापान, एक तो ये सेटअप है, ठीक हो गया। अच्छा, दूसरा जो है उसको हम फैमिली सपोर्ट प्रोग्राम कहते हैं, उसमें वो बच्चे जिनकी वालदा जिंदा होती है और उसे कोई ना कोई एक आशियाना मुयसर होता है, तो हमारा मानना यह है कि बच्चों की उसकी माँ से बेहतर कोई लुक आफ्टर नहीं, कोई नहीं कर सकता। बिल्कुल, बिल्कुल, तो वो बच्चे घरों में होते हैं सही। लेकिन उनकी स्कूलिंग
ठीक है, उनके मेडिकल, उनका खाना पीना सब ये हम रिस्पांसिबल होते हैं। और फिर हम सिर्फ पैसे देते ही नहीं हैं, बल्कि हमारी अप्रोच होती है कि हम अपने सगी औलाद की तरफ फिक्रमंद रहें, उनकी बाकायदा ग्रूमिंग की जाती है। महीने में कम से कम एक प्रोग्राम होता है उनके करेक्टर बिल्डिंग का, जिसमें बच्चों के साथ उनकी माएं भी आती हैं। अच्छा। और उनकी माओं के साथ अलहदा हमारे सेशन हो रहे होते हैं, इसलिए कि वो कोई साइकोलॉजिकली डिप्रेस ना हो जाए, जो सिचुएशन है या उनके जो मिसाल मसाइल होते हैं, तुम्हारी जो सेटअप की ख्वातीन है उनके साथ इंटरेक्शन कर रही होती हैं, तो उन बच्चों की करेक्टर बिल्डिंग भी की जाती है और उनकी जो सलाहितों को उनको निखारा भी जाता है। जबरदस्त। तो ये तो ऑर्फन केयर का हो गया प्रोग्राम। इसके अलावा हमारे साथ शोबे जिस तरह मैंने जिक्र किया हेल्थ का शोबा है, इसमें 44 हमारे बड़े हॉस्पिटल हैं थ्रू आउट पाकिस्तान, क्लिनिक है, डायग्नोस्टिक सेंटर है, एम्बुलेंस का नेटवर्क है। इसके अलावा एक प्रोग्राम है मुआखात, उसमें हम ये नहीं चाहते कि लोग मांगने वाले हाथ बने, हम चाहते हैं कमाने वाले हाथ। कमाने वाले, क्या बात, क्या बात, क्या बात। हम उनकी एंटरप्रेन्योरशिप भी करते हैं, उनको इंटरेस्ट फ्री लोन देते हैं। जबरदस्त। और वो फिर लोन वापस, आमतौर पे पाकिस्तान में ट्रेंड है ना कि लोन वापस नहीं होता, ले लिया तो बस ले लिया। लेकिन वी आर लकी एनफ इन दिस रिस्पेक्ट कि 98% हमारा रिकवरी है। माशाल्लाह, बहुत जबरदस्त। कितना लोन सर आप प्रोवाइड करते हैं? ये असल में 3-4 स्टेप होते हैं। अच्छा। पहले स्टेप में हम 50,000 देते हैं। ठीक हो गया। जब वो अपना बिजनेस फर्दर डेवलप करना चाहते हैं तो लाख और इससे ज्यादा भी हो सकता है। okay. यानी वो स्टेप बाय स्टेप, स्टेप बाय स्टेप होता है। जबरदस्त। तो क्यों ना हम भी अप्लाई कर लें एक दफा, हम भी जरा इनके साथ जुड़ जाते हैं। अच्छा, इसमें असल में बिजनेस से जब लफ्ज आते हैं तो आमतौर पर लोगों के जहनों में बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां और ये, लेकिन ये एक स्मॉल बिजनेस होता है। बिल्कुल। मैं इसकी एक मिसाल देता हूँ, यहाँ इस्लामाबाद में कि एक फर्द था, वो नाइकी किसी दुकान पे मुलाजम था। अच्छा। वहाँ से उसे जवाब मिल गया, हमने उसे लोन दिया, उसने अपनी शॉप खोली और अब वो 50,000 पर मंथ कमा रहे हैं। माशाल्लाह। बस आप एक जरिया बने ना, उसके पास ओनर था। एग्जैक्टली। तो इस्लामाबाद में अब तक यानी इन साल में 150 लोगों को हम अपने कदमों में खड़ा कर चुके हैं। माशाल्लाह। और ऑल ओवर द पाकिस्तान लेवल पे कोई 11,000 की फिगर बनती है। माशाल्लाह, बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त जी। अच्छा, इसके अलावा और भी हमारे बहुत सारे इस तरह के प्रोग्राम होते हैं, मसलन साफ पानी बड़ा मसला है, बहुत इशू है, और बीमारियों की जड़ भी होती है, जड़ भी होती है। और इस वक्त भी, इस सदी में भी ऐसे इलाके हैं जहाँ जानवर और इंसान एक जगह से पानी पीते, बिल्कुल ऐसे, और इसकी वजह से बीमारियां भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये फिगर जब मुझे भी पता चली ना पहली दफा, तो मेरे लिए एक प्लेजेंट सरप्राइज था, और यकीनन आपके लिए भी होगा कि डेली हर रोज 24 लाख अफराद डेली क्या बात, 24 लाख वो भी रोजाना, रोजाना डेली, थोड़ी सी बढ़ती जा रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात। तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक का आपके काम में बरकत, क्योंकि इतनी ज्यादा खिदमत खल्क जो कि मेरे ख्याल से इतना आसान नहीं है बिल्कुल, काम करना इतना आसान नहीं, लेकिन माशाल्लाह वो करके दिखा रहे हैं और सारी चीजें प्रूव हो रही हैं कि हम कर रहे हैं, और बातें इतनी खूबसूरत कर रहे थे कि बिल्कुल टाइम का अंदाजा ही हमें नहीं हुआ कि टाइम खत्म भी होने वाला हो गया। तो अपने जरा यंग वॉलंटियर की जानिब बढ़ते हैं कि वो लास्ट में हमारे नाजरीन को, स्पेशली हमारे यूथ को क्या मैसेज देंगे, क्योंकि जिंदगी अपनी नहीं, अपने लिए नहीं, दूसरों के लिए भी जीनी चाहिए। तो आप क्या कहते हैं हमारी यूथ के हवाले से? जी बिल्कुल, मैं यही कहूँगा कि वाकई में जो मज़ा इस रस्ते में है वो किसी रस्ते में नहीं है। जबरदस्त। तो देखें, जरूरियात दूसरों की पूरी करके जो खुशी मिलती है इंसान, वो कभी भी अपनी जरूरियात या अपने लिए करके वो कभी भी आपको वो खुशी नहीं मिलती। बहुत अच्छी बात कही इन्होंने। कोशिश यही करनी चाहिए
कि लोगों के गम समेटें और बांटें। क्या बात है लोगों के गमों को समेटना और बांटना चाहिए, और इससे जो दिली सुकून मिलेगा वही असली सुकून होगा। जान साहब आप क्या कहेंगे हमारे नाज़रीन को? मैं तो चाहूंगा कि आज की गुफ्तगू को मद्देनजर रखते, गुफ्तगू को मद्देनजर रखते, मैं तो समझता हूँ कि मेरे तो हमेशा आपके सामने पर जल रहे हैं कि मैं क्या बोलूँ उनके सामने। माशाल्लाह वो इतना कुछ कर रहे हैं, इतने अजीम लेवल पे जाकर वो काम कर रहे हैं। और मैं बस यही कहूँगा कि हमारे तमाम मुखय्यर हजरात जो इस वक्त हमें देख रहे हैं अपनी टी वी स्क्रीन के ऊपर, अलखिदमत फाउंडेशन की मदद करें, अपने अतियात इस रमज़ान अलखिदमत को ज़रूर दीजिए, क्योंकि आगोश में बाहिम्मत बच्चों को आपकी ज़रूरत है, आपके साथ की ज़रूरत है, आपके सहारे की ज़रूरत है। एक बच्चे के चेहरे पे मुस्कुराहट, यानी आपने पूरी कायनात अपनी झोली में समेट ली, पूरी कायनात का जो रबुल इज़्ज़त की बनाई हुई नेमतें हैं वो आपकी झोली में आ जाएंगी। तो इस रमज़ान अपनी अतियात अलखिदमत को ज़रूर दीजिएगा। और मैं चाहूँगा कि हामिद साहब भी एक मैसेज ज़रूर दें इस हवाले से। देखें, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है ना, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये अल्लाह ताला से एक ताल्लुक का ज़रिया होता है। बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन अल्लाह ताला को राज़ी करने के ज़राए में जो सबसे मुअस्सर और गारंटीड ज़रिया है वो है उसके बंदों की खिदमत करना। बिल्कुल। देखें, इंसान ने इबादत के लिए तो फरिश्ते भी कम नहीं थे। बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि खैरु नास में यनफाउ नास, कि तुम में से बेहतरीन लोग वो हैं जो दूसरों के लिए खैर को बरकत। बिल्कुल बिल्कुल, माशाल्लाह बहुत अच्छी इन्होंने बात की। देखें, हमारे लिए हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी खुली किताब है। अगर हम चाहें तो अपनी ज़िंदगी को इतना खूबसूरत बना सकते हैं कि हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवर सकती है, लेकिन हम अपने दुनियावी कामों में इतना मगन हो जाते हैं कि हम अपनी आखिरत को ही भूल जाते हैं। तो खुदारा अपनी दुनियावी ज़िंदगी के साथ साथ अपनी आखिरत को भी संवारें, अपने लिए नहीं तो अपनी आखिरत को संवारने के लिए काम करें, दूसरों के काम आना शुरू कर दे। आप अपनी ज़िंदगी के लिए जितना मर्जी कर लें आपको वो सुकून नहीं मिलने वाला, लेकिन अगर आपने किसी एक बंदे की भी मदद कर दी जो मुस्तहिक है, तो यकीन करें आपको वो इतना दिली रूहानी सुकून देगा आप सोच भी नहीं सकते। और ये तो इतना मुबारक महीना आपको नसीब हो गया, आपको कोई बहाना ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं है कि मैं मदद कैसे करूँ, कहाँ करूँ, कब करूँ, किन लोगों की करूँ। आप तो अब दिल खोल के मदद कर सकते हैं, एक बहाना आपको मिल चुका है कि आप मदद कर सकते हैं। तो दिल खोल के खुशियाँ बांटें, दूसरों की खुशियों की वजह बने, रहमतें समेटें, बरकतें समेटें, अपने गुनाहों की मगफरत जो है वो तलब करें। और इस कोविड में भी जैसे पिछले रमज़ान में हमने मिलजुल कर रमज़ान को सेलिब्रेट किया, इस दफ़ा भी कोविड है तो मिलजुल कर इस रमज़ान को सेलिब्रेट करें, क्योंकि हर इंसान चाहता है वो सहरी करे, अफ्तारी करे, रमज़ान के रोज़े रखे। तो लास्ट में मेरी भी यही बात है, खुश रहें, खुशियाँ बाँटें, इसी से ज़िंदगी जो है वो हमारी जन्नत बनती है। तो जाने से पहले हमें खूबसूरत सा कलाम सुनते हैं, और अभी दीजिए अपनी मेज़बान महविश चौधरी को और जानजीब खान को इजाज़त, और रेड न्यूज़ की पूरी टीम को भी दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज। जी बिस्मिल्लाह कीजिए। सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील भी उतरे न थे काबे के मिंबर से, के इतने में सदा आई है बदुल्लाह के घर से, मुबारक हो शहे हर दोसरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबी का खैरुल खल्की कुल्लीमी। क्या बात है। वो मोहम्मद फाखरे आलम बादशाह अनसुजा, सरवरे को नैन सुल्तान अरब शाह हे अजम। एक दिन जिब्रील से कहने लगे शाहे अजम, तुमने देखा है जहां बतला तो कैसे हैं हम। अर्ज की जिब्रील ने शाहिदी है मोहतरम, आपका कोई ममाल ही नहीं रब
रब की कसम मौला या सल्ली वा सल्लिम दाइमन नाबादन अला हबीबी का खैरुल खल्की कुल्ली मी। सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। ਵੱਡਾ ਚੌਧਰੀ ਹਾਜ਼ਰੇ ਖਿਦਮਤ ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਆ ਹੈ ਤੇ ਆਦਮ ਆ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਭੇਜੇ ਸੌਦਾ ਲੈਣ ਭੇਜੇ ਫੈਸਲਾ ਤੂੰ ਆਪ ਕਰ ਤੇਰੇ ਮਹੱਲੇ ਚ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਆਉਂਦਾ ਮਹੱਲਾ ਛੱਡ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਉਹ ਖਾਣੇ ਚੱਲੀਏ अगला फैसला था बकरी भी चुंदी उस बाद मेरी छत भी चुंदी है जिथे चुंदी है ना हाँ जी उथे थोड़ी जी मिट्टी है ना एंगर के रख के लिफाफा पा के उत्ते आप बह जाएगा जो बारिश खत्म हो जाए आप थले आ जाएगा मैं देखदा पानी किदां थले जाता